सुबह की शुरुआत हम अपने गांव के जलसे से करते हैं। उसके बाद में हम और मेरे दोस्तों के साथ में तरण जाते हैं। तरण क्यों जाते हैं ये बाद में बताऊंगा। उससे पहले हम गए एटीएम कार्ड गए वहां से कुछ पैसे निकलवाने के लिए। और यह है मेरा मंदबुद्धि दोस्त जिसने अंदर आके अभी ऐसी खाई। ऐसी खाने के बाद में थोड़ी देर बाद में हम लोगों ने चंद पैसे निकाले जो कि बैंक वालों ने हमें 100 के सारे दिए थे। पैसे लेने के बाद हम चल दिए फ़ोन ले लें, क्योंकि मैंने मंगाया था एक ऑनलाइन फ़ोन। फ़ोन किस कंपनी का है वो हम बताने से पहले हमारा दोस्त है जो उसको फ़ोन को खोला और पोको कंपनी का हमने एक फ़ोन मंगवाया था। जब तक दोस्त फ़ोन को ओपन कर रहा है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें, शेयर करें वीडियो को अन्य के साथ में। और ये देख सकते हैं पोको कंपनी का हमने फ़ोन ओपन कर लिया। फ़ोन ओपन करने के बाद में दूसरे दोस्त ने बोला कि दाई भाई इसको हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के बाद में फ़ोन के सारे सामान देखे क्या दिया क्या नहीं दिया।